एक हरे भरे जंगल में एक पेड़ पर तोता और उसका प्यारा बच्चा रहते थे। एक दिन अचानक काले बादल छा गए और तेज बारिश शुरू हो गई। हवा चलने लगी, बिजली चमकी। बच्चा डर गया और अपनी माँ के पंखों के नीचे छिप गया। माँ तोते ने उसे प्यार से संभाला और कहा, डरो मत, मैं हूं ना। दोनों बारिश में भीगते रहे लेकिन एक दूसरे की गर्मी से सुरक्षित रहे। जब सूरज निकला और इंद्रधनुष आसमान में दिखा, तो दोनों खुशी से उड़ चले, जैसे आसमान ने उन्हें नई रोशनी दे दी हो।